हेलो स्टूडेंट, वेलकम टू साइंस क्लास। तो स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे ग्रीष्ममंडलीय वर्षारण्य अंचलेर प्राणीरा अभियोजन, यानी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में एनिमल्स किस तरीके का अभियोजन यानी एडाप्टेशन करता है, उसी के बारे में अभी हम पढ़ेंगे। बच्चों, अभी जो आप लोगों को ये फ़ोटो दिखाई दे रहा है, ये फ़ोटो है लाल चोक वाला बैंग, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं रेड आइड फ्रॉग। इस बैंग का देखो आँख कैसे लाल कलर का है ना। अब ये किस तरीके का अभियोजन करता है, इसी के बारे में हम पढ़ेंगे। लाल चोक वाला बैंग जे गाছে বাস করে সেই গাছে চড়ার জন্য তাদের পায়ে কঞ্চির মতো বিশেষ অঙ্গের সৃষ্টি হয়। तो बच्चों, लाल चोक वाला बैंग जिस पेड़ पर रहता है ना, उस पेड़ पर चढ़ने के लिए, ठीक है, उसके पाँव में ना एक विशेष तरीके का अंग सृष्टि होता है। तो उससे वो क्या करता है, आसानी से पेड़ पर चढ़ सकता है। स्टूडेंट, बैंग के पाँव में जो स्पेशल अंग है ना, उसे हम इंग्लिश में बोलते हैं स्टिकी पैड। स्टिकी का मतलब होता है चिपचिपा, ठीक है, थोड़ा आठा आठा जैसा, जिसके मदद से ना वो आराम से जो उसका जो पेड़ है ना, पेड़ की टहनी को वो आराम से अपने पाँव से पकड़ सकता है और आसानी से चढ़ भी सकता है। देन आप सबको तो पता ही है, ये मंकी यानी बानर का फोटो है, ठीक है। तो গাছে ডালপালা ধরে ঝুলে থাকার জন্য বানরদের লম্বা লেজ থাকে। स्टूडेंट, हमें पता है ना जंगल में कितने लंबे लंबे पेड़ होते हैं, तो उस पेड़ पर चढ़ने के लिए जो बंदर जो है ना, वो अपना पूंछ का मदद लेता है, ठीक है। उसका पूंछ जो होता है ना, बहुत ही लंबा होता है और उसकी मदद से वो आराम से पेड़ पर चढ़ सकता है। তাদের মাথা ও পা এইভাবে তৈরি যে সহজে গাছের ডালপালা ধরে ঝুলতে পারে। तो बच्चों, जो बंदर का जो माथा और पाँव जो है ना, वो इस तरीके का होता है जिसके मदद से ना वो आराम से जो पेड़ की जो टहनी है, जो डाल है ना, उसको पकड़ के वो आराम से झूल सकता है। वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ की तरफ आराम से कूदकर जा भी सकता है। तो इस फोटो में आप लोग देख रहे हो ना, बंदर कितने अच्छे से अपने पाँव के मदद से एक पेड़ से दूसरे पेड़ में जा रहा है। स्टूडेंट, इस फोटो में जो चिड़िया जो पाखी है ना, इसका नाम है टुकान पाखी, ठीक है। टुकान पाखी যাদের খাদ্য গ্রহণ করার জন্য লম্বা ও বড় ঠোঁট থাকে। स्टूडेंट, जो टुकान पाखी होता है ना, उसका जो ठोट को हम इंग्लिश में बोलते हैं बीक, ठीक है, वो बहुत ही लंबा और बड़ा होता है, जिसके मदद से वो खाना खाता है। এই ঠোঁট টুকান পাখিকে গাছের ডালের অগ্রভাগে থাকা ভারী ফলগুলোকে পেটে সাহায্য করে। बच्चों, पेड़ में जो सुंदर सुंदर फल लगते हैं ना, उस फल को तोड़ने के लिए टुकान पाखी अपना ठोंठ का मदद लेता है। देखो, हम इंसानों में तो हाथ होते हैं ना, हम हाथ से फल तोड़ सकते हैं, लेकिन टुकान पाखी का तो हाथ नहीं होता है, तो वो किसका मदद लेता है, अपना ठोंठ का मदद लेता है। तो ठोंठ के मदद से जो पेड़ में जो जितने भी फल लगते हैं ना, वो अपने ठोंठ से ही तोड़कर उसे खाता है। तो इस तरीके से टुकान पाखी ग्रीष्ममंडलीय वर्षारण्य अंचल में अभियोजन करता है। গ্রীষ্মমণ্ডলীয় অনেক প্রাণীর শ্রবণ শক্তি ও দৃষ্টিশক্তি প্রখর। পুরু চামড়া এবং চামড়ার এমন রং থাকে যে সেগুলো তাদেরকে চারপাশে শত্রুর চোখে ধুলো দিতে সাহায্য করে। এইভাবে শিকারীর হাত থেকেও তারা রক্ষা পায়। উদাহরণস্বরূপ বড় বেড়াল, সিংহ এবং বাঘ, তাদের চামড়া পুরু এবং স্মৃতিশক্তি প্রখর। स्टूडेंट, अब इसका मतलब क्या है, मैं आप लोगों को समझाती हूँ। स्टूडेंट, ग्रीष्ममंडलीय वर्षारण्य अंचल में जो प्राणी रहते हैं ना, उन लोगों का श्रवण शक्ति यानी जो सुनने का शक्ति होता है, और दृष्टि शक्ति यानी देखने का जो शक्ति होता है, वो बहुत ही ज़्यादा होता है। सुनने और देखने की शक्ति ज़्यादा होने की वजह से वो लोग अपने शिकार को जल्दी से पकड़ भी लेते हैं। स्टूडेंट, इन लोगों का जो चमड़ा होता है ना, वो बहुत ही ज़्यादा मोटा होता है, ठीक है, और इनके शरीर का रंग यानी इनके चमड़े का रंग कुछ इस तरीके का होता है कि शत्रु भी इन्हें पहचान नहीं पाते हैं। इनके आसपास में जो भी सारी चीज़ों का रंग होता है ना, उनका शरीर का रंग भी उसी के तरह होता है। चलो मैं आपको उदाहरण देती हूँ कुछ ऐसे जानवरों का।
स्टूडेंट, यहाँ पे जो फोटो में जो जानवर है ना, इस जानवर का नाम है सिंह यानी लायन, है ना। लायन का जो चमड़ा होता है वो बहुत ही ज़्यादा मोटा होता है और इनकी सुनने की शक्ति भी बहुत ज़्यादा तेज़ होता है। अगर दूर में कोई जानवर या फिर कोई शिकार हो ना, तो उसका आवाज़ ना बहुत जल्दी सिंह को सुनाई देता है। स्टूडेंट, आप लोगों ने सिंह का शरीर का रंग देखा है? उसके शरीर का रंग कैसा है? देखो, घास का रंग और उसके शरीर का रंग दोनों एक जैसा है ना। तो इस तरीके से क्या होता है, वो अगर कोई दूर में कोई शत्रु है या फिर सिंह किसी का शिकार करना चाहता है ना, तो वो आराम से कर सकता है, क्योंकि उसका शरीर का रंग जो उसके वातावरण के रंग के जैसा है। तो इस तरीका का वो क्या करते हैं, अभियोजन करते हैं। स्टूडेंट, इस फोटो में जो जानवर है इसका नाम क्या है? बाघ यानी टाइगर। तो टाइगर का भी जो चमड़ा होता है वो बहुत ज़्यादा मोटा होता है और इनकी सुनने की शक्ति भी बहुत ज़्यादा तेज़ होता है। तो बच्चों देखो, बाघ का शरीर का रंग देखो और आसपास में जो घास है, जो पत्ते हैं, उसका रंग देखो, दोनों एक जैसा है ना। तो इससे क्या होता है, बाघ ना अपने शिकार को अच्छे से आसानी से पकड़ सकता है, क्योंकि जो जानवर है वो तो बाघ को पहचान ही नहीं पाएगा। और अगर कोई शत्रु बाघ को मारना चाहता है तो वो शत्रु भी बाघ को पहचान नहीं पाएगा, उसके शरीर और उसके आसपास के जो पत्ते घास का रंग एक जैसा होने के कारण। तो इस तरीके से वो क्या करते हैं, जंगल में एडजस्ट करते, क्या करते हैं, अभियोजन करते हैं। बच्चों, इस फोटो को अच्छे से देखो और ध्यान से देखो। यहाँ पे कुछ सूखे पत्ते भी है और एक यहाँ पे लिजर्ड भी है। आपको पता लगाना होगा कि वो लिजर्ड कहाँ पे है। ध्यान से देखो बच्चों, कहाँ पे है वो लिजर्ड। तो बच्चों, जो मैंने रेड सर्कल किया है ना, वही है हमारा लिजर्ड। इस लिजर्ड का नाम है लीफ टेल्ड गेक्को। ठीक है, देखो लीफ का मतलब क्या होता है, पत्ता, है कि नहीं। और ये जो लिजर्ड है, ये जो छिपकली जैसा एक प्राणी है ना, देखो इसका जो शरीर है वो एक सूखे पत्ते की तरह है। तो इससे इसको बहुत मदद मिलती है, क्योंकि इसके जो शत्रु है ना, इसको अच्छे से पहचान नहीं पाते हैं। तो देखो बच्चों, कैसे इस जानवर ने अपने शरीर का रंग अपने आसपास के वातावरण के जैसा कर लिया है ना, ताकि ये अपना जान बचा सके शत्रु से। तो इसी को कहते हैं अभियोजन करना। ओके स्टूडेंट, अब इस फ़ोटो को अच्छे से देखो। इस फ़ोटो में बहुत सारे हरे रंग के पत्ते हैं, लेकिन इन पत्तों के बीच में एक इंसेक्ट भी है, यानी एक कीड़ा है। ठीक है, अब पहचानो वो इंसेक्ट कहाँ है यहाँ पे। तो बच्चों, वो इंसेक्ट जो है ना, वो भी इन हरे पत्तों की तरह दिखने में होता है। ये देखो, मैंने रेड कलर से आपको मार्क करके दिखा दिया है। इस इंसेक्ट का नाम है चिल्ड्रन स्टिक इंसेक्ट। ठीक है, तो ये इंसेक्ट जो होता है ना, ये पत्ते की तरह दिखने में होता है, इसलिए इस इंसेक्ट को कोई आसानी से पहचान भी नहीं पाता है। इसका शरीर का रंग जो है ना, वो पत्ते की तरह होने के वजह से इसका जान जो है वो शत्रु से बच जाता है। तो बच्चों, इस तरीके से जो क्या होते हैं, प्राणी जो होते हैं ग्रीष्ममंडलीय अंचल में अभियोजन करते हैं। स्टूडेंट, ये जो आपको फ़ोटो दिखाई दे रहा है ना, इस फ़ोटो में जो बंदर है इसका नाम है मकाओ बानर, जिसे हम दाढ़ी वाला बानर भी कहते हैं। इंग्लिश में इस बंदर का नाम है लायन टेल्ड मकाक। क्या नाम है स्टूडेंट? लायन टेल्ड मकाक। पश्चिम घाट पर्वतेर बर्षारण्य सिंहेर मते लेज विशिष्ट मकाओ बानर, दाढ़ीवाला बानर बास करे। स्टूडेंट, जो मकाओ बानर है ना, वो पश्चिम घाट में पाया जाता है। अब पश्चिम घाट में कौन कौन सा राज्य आता है, जैसे कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला। इन तीनों राज्यों में ज़्यादातर मकाओ बानर पाया जाता है। तो ये किस तरीके का अभियोजन करता है वर्षारण्य अंचल में, यही हम अभी पढ़ेंगे। এদের প্রধান বৈশিষ্ট্য হলো তাদের কেশরগুলো রূপালি সাদা রঙের, যা তাদের মাথা থেকে চিবুক পর্যন্ত বিস্তৃত। बच्चों, इस फोटो को अच्छे से देखो। देखो बंदर का, देखो पूरा सर में और पूरे चेहरे पर क्या है, रूपाली और सफ़ेद रंग का उसका बाल है। तो इसी से पता क्या चलता है कि ये कौन सा बंदर है, मकाओ बानर है। এর খুব গাছে চড়তে পারে এবং জীবনের বেশিরভাগ অংশই গাছে কাটায়। स्टूडेंट, जो मकाओ बानर होता है ना, वो बहुत ही अच्छे से और तेज़ी से पेड़ पर चढ़ सकता है और उनका जो समय होता है ना, ज़्यादातर समय वो पेड़ पर ही रहकर बिताते हैं। फले एদের प्रधान खाद्य, यानी इन लोगों का जो मेन आहार होता है ना, वो कौन सा होता है, फल। ये ज़्यादातर फल ही खाते हैं।
এছাড়াও এরা বীজ, কুচি পাতা, কাণ্ড, ফুল এবং ফুলের কুঁড়িও খায়। এই বানরগুলো গাছের ঝোপে কীটপতঙ্গের সন্ধাन করে। स्टूडेंट, मकाऊ बानर का प्रधान खाद्य जो होता है वो फल होता है। फल के साथ साथ वो क्या खाता है? फल का बीज खाता है, पेड़ के पत्ते, फूल, फूलों की जो कली होती है और जो पेड़, ठीक है, पेड़ के पत्तों के बीच में जो कीड़ा रहता है ना, कीड़े को हम क्या बोलते हैं? कीट पतंग, वो उसको भी खाता है। तो यही क्या है? मकाऊ बानर का खाद्य है। स्टूडेंट, मकाऊ बानर जो है ना वो अपना सारा समय पेड़ पर ही बिताता है। वो बहुत कम समय के लिए कहाँ पे आता है? ज़मीन पर आता है, ठीक है। वो ज़मीन में आता ही नहीं है, वो ज़्यादातर पेड़ पर ही रहता है। तो बच्चों, यही है मकाऊ बानर का अभियोजन। वो किस तरीके से वर्षारण्य अंचल में अभियोजन करता है, यही मैंने अभी आपको बताया है। इसे अच्छे से और देखना। स्टूडेंट, ये जो फ़ोटो है ये फ़ोटो है हाथी का, एलिफेंट का, ठीक है। और हाथी तो कहाँ कहाँ पाया जाता है? हाथी पाया जाता है हमारे आसाम में, है ना, और पश्चिम घाट में भी हाथी पाया जाता है। तो हाथी जंगल में कैसे अभियोजन करता है, वो कैसे एडजस्ट करता है, हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। हाथी तार सुरती नाकेर मतो व्यवहार करे कारण तार घन शक्ति प्रबल। स्टूडेंट, जो हाथी है ना उसका सुर आपने देखा है ना कितना लंबा होता है ना। हाथी अपना सुर जो है वो नाक की तरह व्यवहार करता है क्योंकि उसका जो सूंघने का शक्ति होता है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ होता है, ठीक है। तो वो अपना सुर नाक की तरह व्यवहार करता है। खाद्य ग्रहण करतेও सुर व्यवहार करे, यानी हाथी जो खाना खाता है वो खाना वो कैसे अपने मुंह के अंदर लेता है, तब वो किसका व्यवहार करता है? अपने सुर का व्यवहार करता है खाना खाने के लिए। स्टूडेंट, हाथी के देखें तो बड़े बड़े दांत होते हैं ना, उन दोनों दांतों की मदद से क्या होता है? वो पेड़ को तोड़ भी सकता है, ठीक है। स्टूडेंट, आप लोगों ने ये हाथी का फ़ोटो देखा है ना कि हाथी का कान देखो कितना बड़ा बड़ा होता है। तो ये किस तरह से हाथी का मदद करता है मैं अभी आपको बताऊंगी। हाथीर लंबा कानों खूब मृदु शब्द सुनते साहाय्य करे, यानी हाथी का जो कान होता है ना वो क्या करता है? एकदम जो धीरे धीरे धीमे धीमे आवाज़ होता है ना वो भी वो सुन सकता है अपने कान की मदद से। एगुलो हाथी के उष्ण एवं आर्द्र जलवायुते ठंडा रखते साहाय्य करे, ठीक है। जो हाथी का जो कान है ना वो क्या करता है? हाथी को जो बहुत गर्मी वाला जगह जो होता है ना उस जगह में हाथी को क्या करता है? थोड़ा सा ठंडा रखता है, ठीक है। जैसे हम लोग क्या करते हैं गर्मी में हम कागज़ या फिर कॉपी को पंखा बनाते हैं ना, वैसे हाथी अपने आप को ठंडा रखने के लिए किसका सहारा लेता है? अपने कान का सहारा लेता है। स्टूडेंट, मैं आशा करती हूँ कि आज के इस वीडियो में मैंने जो आपको बताया है कि ग्रीष्ममंडलीय वर्षारण्य अंचल में प्राणी किस तरीके का अभियोजन करता है वो आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को और अच्छे से देखना स्टूडेंट, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। थैंक यू।